एनिमल्स को खिलाने के लिए आजकल फैक्ट्री में ऐसा घास उगाया जा रहा है जो नेचुरल घास से भी हेल्दी है और ये घास उगाने में बस 7 दिन लगते हैं। दरअसल इन घास को उगाने के लिए सबसे पहले लगभग 50 केजी बार्ले सीड्स को एक रात के लिए पानी में भिगा कर रखा जाता है। उसके बाद उसको एक कंटेनर में निकालकर ऐसे ट्रे में इवनली स्प्रेड कर दिया जाता है और इन ट्रेस का क्लाइमेट ऐसे डिजिटली कंट्रोल किया जाता है। पानी, लाइट, हवा, टेम्परेचर सब कुछ, जिसके 2 दिन बाद सीड्स ऐसे दिखने लगते हैं और 5-6 दिन बाद ऐसे दिखने लगते हैं और 7वें दिन इनको ऐसे निकालकर एनिमल्स को दे दिया जाता है जो बिल्कुल मजे में इसको